आज इतनी धूप है कि हम दोनों का दिमाग ही नहीं चल रहा है। 900 मेरा मेन कपड़ा इससे सस्ता है, 4000 तो मेरा कपड़े का हो गया, तुम्हारा सिलाई मुफ्त। मेरे को एकदम ये देखो देसी गोल्ड है, ये तो शैंपेन गोल्ड है। अच्छे से सिलाना अजहर, फिटिंग स्ट्रेट ही आनी चाहिए। तुम जितना कमाते हो अजहर तुम तो खरीद सकते हो मस्त। Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For today's video, I'm finally doing an outfit from scratch for my festive edition. त्योहार बाजार पे I had promised you कि एक outfit from scratch तो बनेगा because I don't have a Diwali outfit to wear for the Diwali party that we are hosting घर पे. I was thinking कि जो मैंने साड़ीज खरीदी है उसमें से कोई साड़ी I will wear on the main Diwali day, which I have to go to my sister's house and I have to go to office sometimes. तो उस दिन पे I will wear that साड़ी, like कोई एक साड़ी, mostly I was leaning towards the yellow साड़ी. If you haven't seen that haul video, you should watch it because I bought some great saris and suits from Loom and I shared everything in a haul video. तो आपको काफी festive inspiration उसमें से मिल जाएगा if you want to shop something last minute. But today I'm making a very very last minute outfit from scratch and because it's super last minute, like आज literally 26th है and 29th को दिवाली party है, तो तीन ही दिन में I have to get it done. We are keeping the Diwali party in our house on Dhanteras day. So Dhanteras outfit है technically मेरा. बहुत ज़्यादा गर्मी है बाहर, so I'm dreading going out to even get my outfit का material because इतनी गर्मी, like Mumbai suddenly has become like a furnace and October is usually the hottest month and it's really showing up as that. But the outfit inspiration I have is this one right here. This is Kareena Kapoor's outfit she wore recently. I've really not done much research this time on the designer's name. अगर मुझे पता चले then I will leave the designer's name over here. But it's a very elegant and simple outfit. It was everything I wanted this Diwali, that the color has to be bright and it has to be very elegant, simple and easy to make. Also, because it's so last minute, so my tailor can make this एकदम फटाफट. अगर मैं लहंगा चोली या ज्यादा embroidery वगैरह में चली गई, then there is no scope for that. This outfit has a very heavy embroidered lace work, so we will invest in a good lace for this outfit. And lace के अलावा dupatta का material is very good. It's got this bandhani type of dupatta. The dupatta material we will have to buy differently, and we'll have to buy a different material for this suit. It's a straight fit long kurta suit, and that's the outfit we are going for. Very heavy jhumka, so इसका styling will be more than the outfit itself and a simple bun. So very simple, elegant, and I was not thinking ki main bright red karungi. Kareena's outfit is bright red, but I was thinking of going more in the cherry red palette because as per the color of this season, like the fall winter season in the western side, the cherry red color is very, you know, hot and happening, and I feel like that color can very well be incorporated in the Indian style also. So I'm going to look for a cherry red fabric. Abhi wo dukaan mein ja ke pata chalega ki waisa milega bhi with like, you know, bandhani work on it or what. But let's go and see what are the fabric options. We're going to Adil's, which is the shop we went last time also, because unke paas bahut variety hai. Literally 3 maale bhar ke kapde, aur mujhe baad mein pata chala tha ki itne sare options hai unke paas. So now that we know, we will go there. Let's go. Sharon is already waiting for me in the stores, so let's go. दिवाली की लाइटिंग लगा दी, मैं अभी तक शाम को आई भी नहीं हूँ लोखंडा मार्केट. मेरे को ये वाला फैब्रिक, ये ऐसा रेड, इसके लिए रेड मतलब डार्क रेड में कुछ दो, और बांधनी में कुछ दो. मेरे को दुपट्टे के लिए बांधनी और डार्क रेड, सूट के लिए ये कलर. हाँ ये अच्छा है, ऐसे ही कलर चाहिए था मेरे को. बट इसमें सूट बनेगा स्ट्रेट फिट. क्या क्या मटेरियल है ये? लिनन सिल्क. क्या सिल्क है? लिनन सिल्क. लिनन से और बांधनी इसमें दुपट्टे के लिए मेरे को मैचिंग मिलेगा ये कलर में? ऊपर आओ. दीज आर ब्रोकेड मटेरियल, दीज विल ऑल्सो लुक रियली गुड फॉर द दुपट्टा. दो ये निकाल के जरा रखेंगे क्या साइड में? आई नो हर्स इज नॉट ब्रोकेड, हर्स इज बांधनी, बट वी कैन ट्विस्ट इट अराउंड. ये दुपट्टे में लेते हैं लोग. This is also a nice contrast. I like how it's looking. Simple and elegant. These are all the printed fabrics. ये तो बहुत ही चमकीला है. मेरे को ऐसा वाइब नहीं चाहिए, ये थोड़ा एलिगेंट में ही चाहिए. सेल्फ का काम होगा चलेगा. ब्रोकेड में भी अगर थोड़ा फ्लोई हो, इतना ज़्यादा स्टिफ नहीं होएगा. और प्रिंट है ब्रोकेड में वो कलर में. He's brought more brocade fabrics to show. I really like this because this is the color palette that I was going for. मुझे ऐसी darker red में चाहिए. ये बहुत शादी type लग रहा है. हाँ this is also very nice. This is very very similar the color.
सी तो भारी लेस, इस पे भी लेस है ना उसके काम पे. वो चमकी वाला फैब्रिक तो आप हटा दो तो मेरे को थोड़ा क्लियर क्लैरिटी आएगा. वी हैव टू बी पुटिंग लेस ऑन दिस एज वेल. दुपट्टे पे भी लेस आएगी तो बहुत ज़्यादा भारी दुपट्टा आई कांट टेक. सो दिस इज ऑल्सो आउट ऑफ द क्वेश्चन. दिस ऑल्सो आई डोंट लाइक दिस बूटी बूटी का काम ऑन दिस ऑल्सो. दिस ऑनेस्टली इज माई फेवरेट फॉर द दुपट्टा एंड दिस इज अनदर फेवरेट विच आई रियली लाइक. शेरन इज कमिंग, शी इज ऑन अ वे. वो गलत दुकान पर ही पहुँच गई थी तो वो आएगी तो शी कैन हेल्प मी डिसाइड बिटवीन दीज फैब्रिक. This is also an option, but it's not looking that elegant. ये कुर्ते पे अच्छा लगेगा, दुपट्टे पे नहीं अच्छा लगेगा. बहुत स्ट्रेट है. बांधनी में तो इन लोगों के पास इतना ही है ना आपके पास बांधनी में. ये मटेरियल भी मेरे को इतना कुछ खास नहीं लगा है बांधनी का. लाइक दिस इज दैट सिल्की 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 मटेरियल. सो वी लेट द बांधनी दुपट्टा गो एंड वील डू समथिंग इन ब्रोकेड इन द चेरी रेड. द इंस्पो इज द सेम बट वी आर डेफिनेटली प्लेइंग विद फैब्रिक्स ओवर हियर. हाँ दुपट्टे के लिए 275. और कुर्ते के लिए? कुर्ते के लिए भी कुर्ता पैंट दोनों सेम मटेरियल का है. 6 मीटर लो आप. 6 मीटर बहुत है सर स्ट्रेट फिट कुर्ता बनाने का. हाँ स्ट्रेट फिट बनाना है मैम. लंबाई आप नाप लो उसका डबल कर लेना. 6 मीटर बहुत है ना लहंगे के लिए लगता है. 6 मीटर 4 मीटर बता रहा हूँ. 6 मीटर दोनों चीज का दोनों. हेलो 6 मीटर ही होता है. हाँ हाँ ठीक है. तुम कितने बजे आ रहे हो? कहाँ पे? मेरे घर आने ना. माप लेने नहीं आ रहे हो कपड़ा लेने? हाँ मैं आऊँ क्या देने? मनीष मार्केट आ जाओ ना फटाक से. हाँ मैं आती हूँ लेस वैसे भी खरीद के देने का. पास निकलो मुझे फोन कर दे मैं तुरंत आ जाऊंगा फटाक से. हाँ ठीक है ओके ओके बाय. ठीक है नाउ हेल्प मी डिसाइड बिटवीन दीज ऑप्शंस. दिस इज व्हाट आई हैव चोजन फॉर द बेस. या दिस इज द व्हाट दिस इज बांधनी. दे डोंट हैव एनीथिंग बांधनी. दे हैव ऑल दीज छटाक कलर्स व्हिच इज नॉट अ वाइब. These are the options. The Bandhani she's wore, I think it's white and they've dyed it. I saw the same fabric mein abhi udhar, abhi jo shooting fabric udhar also. Bandhani mein tha. Wo color mein? Ye color mein? Because this is cherry red. This color. Aise mein tha. This orange and red were the combination usme. But the base color. है तो ले लेंगे उधर से. बेस कलर व्हाट इज द बेस कलर? इज दिस इज द प्योर बांधनी देवी. उसका बेस कलर इसमें रेड ही है. हां रेड ना. इन लोगों के पास तो ये कलर्स है देखना. दिस इज नाइस. आई लाइक दिस कलर आल्सो. आई लाइक द दिस आल्सो लिनन सिल्क. दिस इज इसमें बनेगा ना कुर्ता? कुर्ता और पैंट दोनों बिस्केगा नहीं ना कपड़ा? नहीं नहीं. कितना रुपया मीटर है ये कपड़ा? 350. आई लाइक दिस फॉर ब्रोकेड. लाइक इफ वी डोंट वांट टू डू द सेम थिंग एज हर. द थिंग इज this entire thing is looking good because of the dupatta. Huh. Yeah, I know you don't like this for the dupatta. Ye sare brocade options are there. This see lace very has similar. To come on the dupatta very similar to the to aapke paas crumpled material mein kuch nahi hai? Color nahi na hai wrinkles wale. Dikha gold wagaira mein. Gold dupatta. I don't want it. Be too shabby. Yeah, because the lace is also heavy. ये दे दो 6 मीटर. ओके वी आर गोइंग टू ट्राई अनदर शॉप फॉर द सिमिलर बांधनी फैब्रिक. और ये अभी हम यहाँ से ले रहे लिनन सिल्क 6 मीटर. ये दे दो भैया. यस इट्स 350 रुपीज. 6 मीटर ये कपड़ा ले रहे हैं. आई लाइक दिस. या इट्स कॉन्ट्रास्ट. मतलब इट्स नॉट द सेम कलर. हर इज ऑल्सो कॉन्ट्रास्ट होंगी. हर दुपट्टा हैज मोर ऑरेंज टोन्स. बट इफ यू आर सेइंग के देख दुपट्टा तो लास्ट मिनट भी खरीद के दे सकते हैं. सो इफ यू आर सेइंग ग्लांस में दिख रहा है तो ग्लांस में जाके देखते हैं. ग्लांस में सो वही रेड बेस में ऑरेंज है. व्हाइट नहीं है बट रेड में ऑरेंज बांधनी जैसा है. तो रेड बट वो क्रम्पल्ड मटेरियल है. क्रम्पल्ड नहीं है क्योंकि मुझे ये फील नहीं पसंद आया कपड़े का. ये जो सिल्की सैटिन फील है ये रखते ना अपन स्टैंड बाय पे. अपन फिर मनीष मार्केट जा ही रहे तो L18 में भी देख सकते हैं. L18 में देखते नहीं मिला तो बाद में ले लेंगे. बाद में मतलब कल ठीक है. एलीपेरी में मिलेगा तो एलीपेरी. आप ये दे दो. ये दे दो. हाँ जी 2000 रुपीज फॉर दिस मेन फैब्रिक डन. अभी एटलीस्ट इतना तो मैं दे सकती हूँ. शरीन ऑटो लेने गई. ये कहाँ गई? गायब. आज इतनी धूप है कि हम दोनों का दिमाग ही नहीं चल रहा है. ओके अभी लेस और दुपट्टे का कपड़ा. ये 6 मीटर कपड़ा हो गया. वी हैव कम टू मनीष मार्केट. यहीं पे रोक दो भैया. एली पेरी में एक बार चेक करेंगे अगर बांधनी मिलता है वरना लेस के लिए वील गो अहेड. एवरी स्टोर इन दिस एरिया इज लाइक 2 फ्लोर 3 फ्लोर फॉर कपड़ा. लोखंड Bungalows are like hub of kapda. There's a lift inside a kapda showroom. Can you believe? It's a building, no? Haan, but it's inside this store. Chalo bhaiya, second floor. My head is spinning too much. Gosh, the sun. ये मेरा कपड़ा है. मैं इसके साथ मैच करके. Yeah, well, that's good. This crumpled material is there. This is what I wanted in a dupatta. But the flowy, flowy. But that bindis are small. Even that is crumpled. Yeah, that is good. Yeah. Silk dupatta.
It is perfect, same. And then the lace will come. Yeah. Or this is actually एकदम exact. ऐसा लग रहा है same कपड़े का कट है. This has green on. It's green. See? More, yeah. Not looking. These perfect bandhanis are also there, but these are saris which are already with lace and everything. Very very pretty, but it's ये sari है तो sari जितना कपड़ा नहीं चाहिए हमको. A few moments later. काम सुमड़ी में taken my bags. मेरे को लगा he's putting in the थैली से कोई आया होगा उधर का कोई. यार same. अगर तुम चोरी कर रहे हो मतलब ये professional. He's just come through someone's shop. They are using the tunnel. 4000 तो मेरा कपड़े का हो गया, तुम्हारा सिलाई मुफ्त है ना? जो उनके कपड़े अभी ना एक दिन में बनाने का, अजहर एकदम लास्ट मिनट आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच. बच्चे की जान ले लो. बच्चे नहीं हो तुम तो, 3 घंटे का काम है तुम्हारा ये बनाने का. लेस भी लेना है? नहीं तो क्या, अभी इधर तक लाए हो तो. ये स्ट्रेट फिट कुर्ता बनाने को तुमको कितना टाइम लगेगा? 1 घंटा भी नहीं लगेगा. This was 2000 rupees, this is 2000 rupees. Now, lace time. Simple में भी बहुत महंगा पड़ता है. मेरे को तो लगता है अपने को देख के ज्यादा ही बोलते लोग. हाँ इतना भारी लेस चाहिए मेरे को. नीचे भी पहनी है क्या? नीचे का यू हैव अ फोटो? नीचे का मेरे ये फोटो में नहीं है. हाँ दिस सी दिस ब्रॉड वन. ये नीचे इतना मोटा है. ये देखो अजहर नीचे और चूड़ीदार है. हाँ कपड़ा अच्छा है? नहीं. तुमको कोई भी कपड़ा अच्छा लगता है अभी भी? लिनन सिल्क तो ऐसी होगा ना. मेरे को एकदम ये देखो देसी गोल्ड है ये तो. शैम्पेन गोल्ड है. आई डोंट नो इफ दिस इज कलर करेक्शन और व्हाट. फोटो में कलर ग्रेडिंग की है ना. इससे भी मोटा ही चाहिए, चौड़ा ही चाहिए अपने को, क्योंकि वह कपड़ा तो इतना सिंपल है. ये साड़ी बनाना है आपको? नहीं नहीं, ये कुर्ता सूट ड्रेस के लिए चाहिए. हाँ ये ब्रॉड साइज बहुत ज्यादा हो जाएगा. ये साइज नीचे देखिए ना, नीचे कितना लगाया है. हाँ, वो तो 2-3 लेस जॉइंट किया हुआ है नीचे. ऐसे लगा दीजिए. इसमें ऑलरेडी 2-3 जॉइंट ही है. ये नीचे हो जाएगा नीचे ये. और उसके आउटफिट में एम्ब्रॉयडरी की है. ये रेड वाला लेस कौन सा? दिस इज मरून पे गोल्ड काम. इसके ऊपर नीचे अपन पतला पतला ले लेते, ये अच्छा लग रहा है. ये नहीं, ये बहुत डार्क है. ये कलर अच्छा. इसके ऊपर नीचे के लिए वी कैन टेक लाइन लाइन पट्टी वाला ना. एंड देन दैट वी कैन टेक ऑन द रूफ. आई लाइक दिस फॉर द दुपट्टा आल्सो. इसको हटा दो फिर क्या? हाँ नहीं, प्लेन गोल्ड में भी दिखा सकते हो. हाँ नहीं नहीं, प्लेन गोल्ड दो पीछे ऊपर नीचे के लिए. आई वॉन्ट टू चेंज द नेक स्टाइल बट हर्स इज वेरी मॉडेस्ट फॉर माई लाइकिंग. पतला दिस ऑन लेस ऑन द नेक ऑल्सो. अच्छा आई डिडंट नोटिस दैट. नहीं ये तो बकवास है. थोड़ा और मोटा ही मतलब चौड़ा. ये चौड़ा नहीं तो भी 4 वाला. हाँ दिस इज आल्सो फाइन बट इसका क्वालिटी मेरे को नहीं अच्छा. कलर डिफरेंस आ रहा है. और ये बूंदी बूंदी टिकली नहीं अच्छा. थोड़ा फूल वूल होना चाहिए. सब निकालो तुम. या दिस इज सिमिलर आइडेंटिकल. हाउ अबाउट वी जस्ट टेक लाइंस एंड नॉट एनी फ्लोरल वर्क. सिर्फ लाइन लाइन वर्क नहीं है क्या? लाइक हर्स इज ओनली लाइन, नो फ्लोरल. शी इज कंबाइंड एक्चुअली डिफरेंट वर्क नीचे एंड डिफरेंट ऊपर आल्सो.
दिस नीचे वी टेक। इसकी लेस की सिलाई अच्छे से करना, किसी को और को नहीं देना, समझे ना तुम। और मेरे को पहनने का है मंडे को। व्हाट वी कैन डू इज वी कैन कीप दैट गैप ऑन द आउटफिट। नो डोंट कीप एनी गैप। इसको हटा दो, इसको ले लो। अगर इसको ऊपर मारेंगे इसको ही नीचे मारेंगे, बट जब नीचे मारेंगे ना तभी ये बूंदियों को नीचे अंदर कर देना, क्योंकि वो गैप नहीं चाहिए मेरे को। अच्छा उल्टा उल्टा करोगे ऐसा लगेगा। ठीक है, ये है तुम्हारे पास इनफ लाल वाला दुपट्टा एंड कुर्ता? बट सेम लाल तो सेम होना चाहिए, इसका शेड ऑफ लाल अलग है। ये लुक भी अच्छा दिख रहा है, मरूनिश टाइप भी है। हाँ मरूनिश ही है मेरा कपड़ा, अभी ये बांधनी पे डाल दिया। अच्छा भी दिखेगा इस, लेकिन थोड़ा कलर कौन से अलग लेंगे ना मैम? दिस इज बेटर, ये ले लो। ये बहुत ज्यादा लग रहा है, दिस इज नाइस एक्चुअली। व्हिच वन? वो भी अच्छा है, कलर डिफरेंट। नो सी, वी डू मिक्स्ड मेटल्स बट बिकॉज़ सी एनीवेज दिस इज गोइंग नीचे बिकॉज़ इट्स वेरी यूनिक एज अ दुपट्टा, डोंट यू थिंक? इसमें इसका टिकली वर्क इज आल्सो देयर, दैट वी कैन डू। ऐसा सिर्फ ये लेस मिलता है, ये टिकली वाला। दुपट्टे पे भी दो लेस अटैच होगी। ये थोड़ा शैंपेन गोल्ड में नहीं है, ये गोल्ड बहुत अलग है, ये लाइट नहीं है इसका, वैसा सी टाइप ही ये आता है। इसमें भी वैसे ही है, सिमिलर ही है। ठीक है, बट दिस एड्स द चार्म टू द दुपट्टा। हाँ ये ले लो, दिस ओनली विल डू ऑन द नेक ना, बिकॉज नेक इज वेरी सफोकेटिंग। मेरे को डीप बैक देना। हेलो सर, ये कर देना, पेयर कर देना पीछे, पीछे फुल ओपन रख देना ऐसे, क्योंकि मेरे को घुटन होगी इतना बंद गले में। ये वाला दामन और स्लीव्स के लिए, ये भी दामन पे आएगा ना, डबल होएगा। हाँ ये स्लीव्स पे भी लो ना, अगर पूरा ब्रॉड स्लीव दो तो ही मजा आएगा। नहीं That's it? अच्छा ठीक है ओके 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 ठीक है। वन हाफ में हो जाएगा ना, सिर्फ आगे लगाओगे ना, पीछे पीछे भी लगाएंगे ना, तो ही हैवी दिखेगा। जस्ट फ्रंट विल बी सो फनी, टेक फोटोज फ्रॉम द फ्रंट, नो व्लॉग फ्रॉम द बैक। आई लव द कलर, अच्छे से सिलाना, अजर फिटिंग स्ट्रेट ही आनी चाहिए, अनारकली नहीं बना देना। मेरे को बोट नेक दे दो, मेरे को राउंड छोटा गला बिल्कुल नहीं पसंद। डीप नेक बनाता हूं, बोट नेक डीप मत करो, डीप मत करो, फिर वो रॉयलनेस चला जाएगा, वो दुपट्टे को ड्रेप करना। बोट कर दो, उसका इतना है बट मेरा इतना कर दो, मेरे घुटन होती है बंद गले से। ये देखो ये पीछे वो गला खुल जाएगा, नहीं खुलेगा ना, आगे से बंद रहेगा, इसको खुलेगा। अगर ये स्वाद चाहिए तो ये भी मैं कर देता हूँ यहाँ पे। हाँ मैं वही बोली ताकि वो राउंड परफेक्ट ही है, नहीं तो यहाँ राउंड गंदा लगेगा, पीछे खुल जाएगा, इसीलिए ठीक है लुक बटन कर देता हूँ। थोड़ा ही चूड़ीदार देखना, तीन लेस और ना 50 से भी ज्यादा चूड़ीदार उतना दिखेगा। सर को कपड़ा दिया नहीं दिया, मैं बोली उसकी मैं पर्सनल असिस्टेंट लग रही हूँ। अभी डन विद फाइनल शॉपिंग, गिव इट टू अजर। 3000 कर रही हूँ मैं ड्रेस का, ज्यादा थोड़े, तुम तो पूरा साथ लोगे मेरे से। लेंगे एक ही साथ में, अगर आता एक ब्लाउज का मेरे से 7000 लेके जाता, जब मूड जिस पे हो ना उस हिसाब से। 2 days later अभी तुम्हारी डिक्शनरी में क्या कॉस्टली है मेरे को नहीं मालूम, तुम जितना कमाते हो अजर तुम तो खरीद सकते हो मस्त। हाँ दुपट्टा बांध, इतना ही कपड़ा था दुपट्टे का, 2.5 आएगा वो ड्रेप। This is the first fitting. It's extremely tight on the arms. Like literally, मैं biceps कर सकती हूँ, मैं बहुत tight लग रहा है, मैं हाथ ऊपर नहीं उठा पाऊंगी, but otherwise the silhouette has come straight fit बराबर। चूड़ीदार की एकदम मस्त फिटिंग दिया, बहुत अच्छा stitch work भी दिया चूड़ीदार पे, because he's put elastic at the चूड़ीदार and there's a good amount of like bagginess and movement over here and नीचे पूरी चून है तो काफी flexible भी हो सकती है चूड़ीदार। I can move and I'm comfortable in the चूड़ीदार which I like, but otherwise I don't like चूड़ीदार्स in general. Length is also गुड, शरण बोल रही है थोड़ा लंबा होना चाहिए, बट आई एम फाइन विद इट, इट्स ओके। लाइक बिलो नी लेंथ लिया है, आई शो यू इन दिस। अजर को आर्म्स पे से बहुत टाइट है, और क्यों नहीं दिए जिप, मैंने जिप बोली थी ना देना, मेरे को बिल्कुल मेरा पूरा मेकअप लग जाए, बहुत घुटन हो रही है मेरे को इसमें, बहुत घुटन हो रही है ओवरऑल। इधर की फिटिंग अच्छी है, इधर मैं खुश हूँ, ये फिटिंग बहुत अच्छी है, और लंबाई भी कम कर दी है तुमने, 50 इंच ही लेंथ लिखाऊंगा। ठीक है लंबाई को छोड़ो, साइड में मैंने जिप बोल दी क्योंकि जो पहन रही हूँ ना पूरा मेकअप हल रहा है मालूम है इसका, मतलब अगर मेकअप करके पहना
तो गया बैग से जो है उसको खोलोगे खुद पे खुद लूज हो जाएगा ना बैग का ही खोल के पहनोगे खुद पे खुद लूज हो जाएगा इतना लूज नहीं मतलब मुश्किल तो हो रही है पहनने में काफी उसको लूज कर देता हूँ आ जाएगा जिप बोलोगे जिप भी डाल देता हूँ बट फिटिंग खराब नहीं हुई है फिटिंग एकदम परफेक्ट नहीं मत करो साइड इज फाइन या दिस स्ट्रेट फिट इज परफेक्ट राइट क्या रहता है ना कड़क पन आ जाता साइडों में ठीक है अस्तीन को आधा आधा इंच कम करते अस्तीन शॉर्ट नहीं हो गई है सर लूज करूंगा आ जाएगा हेलो हाँ जी हाँ बिकॉज या बिकॉज अस्तीन मुझे इधर तक तो चाहिए थी ये मेरे को इतना भर के दो इसको नीचे नहीं गिरा सकते इसमें है कपड़ा ऊपर ये इतना लेंथ है हाँ अभी लूज करूंगा जो ये ऊपर से रहा है ना वो नीचे आ गया बस स्लीव्स ही लूज करो और कुछ ये जितना टाइट होते जाएगा देखो टाइट होते जाएगा चढ़ते जाएगा तो चुभ रहा है बॉय अल्लाह ने बोला था ना इसके लिए भी लेस नहीं चुभ रहा है इन जनरल गला बहुत छोटा नहीं हो गया तुमने मेरा गला मापे थे गला छोटा नहीं हो गया मेरे को ऐसा लग रहा है नेकलेस पहना है चोकर वाला थोड़ा लूज वाला के लोग बता रहा हूँ नहीं कॉटन तो अच्छा लगता ही नहीं है अजर आधा इंच टाइट के बॉटम को टाइट करता हूं बट घुसेगा इनके थ्रू दैट यू कैन वेयर प्लास्टिक एंड पुल इट अप क्योंकि अभी चूड़ीदार कंफर्टेबल है बायस है मैम घुसेगा बायस में ऐसा होता देखो ये अभी देखो पतला है ना ये देखो लूज होता चले जाएगा ये आप चढ़ाओगे तो यहाँ तक जाएगा ये पार्ट देखो ये नीचे से लाए ना तो ऊपर ऐसे खींचते जाओ इसको पूरा बॉटम तो यहाँ तक आ जाएगा या तो फिर और लंबा रखना चाहिए चूड़ीदार ये मैम पूरा ऊपर तक चले जाएगा एकदम यहाँ तक आ जाएगा क्या चीज कब यही हाँ इतना है ये आपको लग रहा है होएगा नहीं और टाइट कर दूंगा तो भी हो जाएगा इधर से भी करवा हो गया टाइट बैगीनेस है नहीं मैं उधर से देखो दैट विल नॉट बट इज इट कंफर्टेबल फॉर यू करवाना है क्या वहां से देखो इट्स कंफर्टेबल बट इज इट गिविंग चूड़ीदार वाला फील दैट इज बिकॉज़ वो जहां लूज है ना टाइट करना पड़ेगा थोड़ा हां द नेक्स्ट डे Alright, you guys, this is my outfit all complete. My last minute Diwali outfit from scratch. इस बार सच्ची में बहुत last minute हो गया. आज मेरे घर में Diwali party है and आज ही मैं ये outro film कर रही हूँ. So happy Diwali to all of you all in advance. I know कि ये आपके लिए inspiration थोड़ा late हो गया, but maybe you can recreate it next time on Diwali. This was a Sabyasachi outfit that Kareena Kapoor wore and it was completely embroidered. But I think क्योंकि हमको इतनी close lace मिली है, the lace is beautiful. काफी close outfit recreation हुआ है. I'm very happy with the outfit. Most importantly, it's a very comfortable on-the-go outfit. क्योंकि इसका दुपट्टा ही इतना सुंदर तरीके से ड्रेप हुआ है ना तो even though the outfit is simple, it's looking very royal and regal. The color of the red is very nice. That deep cherry undertone जैसा मुझे चाहिए था. And all the gold lace is also champagne gold. It's not very dark gold. Together, the outfit has cost me ₹7,000. If you just consider the lace and the fabric, दुपट्टे का fabric थोड़ा महंगा था. This is bandhani, तो ये थोड़ा premium cost में चला गया. बट ऑल्सो वेरी गुड क्वालिटी बांधनी आई लव द क्रम्पल्ड फील बिकॉज चुन्नी का जो मजा आता है ना वो ऐसे वाले कपड़े में ही चुन्नी का मजा आता है तो आई वॉज वेरी हैप्पी विद द दुपट्टा चॉइस दैट वी गॉट बिकॉज हर्स वाज ऑल्सो बांधनी में ऑलमोस्ट वो ब्रोकेड लेने वाली थी बट आई वॉज ग्लैड दैट आई डिडंट गो फॉर दैट हमने लिनिन सिल्क लिया है फैब्रिक के लिए फॉर द चूड़ीदार एंड कुर्ता एंड वो एक शाइन होती है लिनिन सिल्क में तो बहुत ही रीगल लग रहा है कैमरा पे भी एंड इन पर्सन ऑल्सो आई कैन सी दैट इट्स शाइनिंग सो नाइसली सो टुगेदर द आउटफिट लुक्स एग्जैक्टली जैसा मैंने इमेजिन किया था मैंने स्टाइलिंग भी एग्जैक्टली बेबो जैसी कर रखी है बिकॉज आई हैड दिस ब्यूटीफुल झुमकास दैट इश्कारा सेंट ओवर एंड व्हेन आई गॉट दिस आई वाज लाइक दिस इज गिविंग मी सच स्ट्रॉन्ग बेबो एनर्जी हर्स वाज ऑफ कोर्स गोल्ड आई डोंट नो इफ इट वाज रियल गोल्ड बट इट वाज हेवी झुमकास एंड दैट्स व्हाई द आउटफिट वाज वेरी टोन डाउन एंड आई लव माय इयररिंग्स आल्सो इट्स गॉट दिस रेड डिटेलिंग एंड देयर नॉट एट ऑल हेवी लाइक मेरा कान नहीं दुख रहा है बट दे लुक रियली नाइस एंड आई लव इट ऑल टुगेदर आई लव्ड इट लास्ट मिनट है बट बहुत ही सुंदर है आपको ये आउटफिट कैसा लगा लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट forget a big thumbs up for this year's Sasquatch Hour goes to Sakshi Bhagdikar. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part next year's Sasquatch Hour, you know what to do. Hit that subscribe button, bell icon right next to it and also comment down below saying hashtag SarahSquad and chance for my next video SarahSquad Hour. I'll see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah. Also, happy Diwali.